बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ युसरा तहसीन। आज मैं बनाने लगी हूँ कहवा। नहायत ही आसान है। मौसमी ज़ुकाम, नज़ला, खांसी सबके साथ यही है। हर घर में बड़े बच्चे कोई ना कोई इस चीज़ का शिकार है। तो मैंने सोचा आपके साथ कहवा शेयर करूँ ताकि आप उसको ट्राई करें और आपको जो है वो उससे अफ़ाका आए। तो ये कहवा है, ये बड़ों को भी दे सकते हैं, छोटों को भी दे सकते हैं और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। नहायत ही आसान है। ये हमारी फैमिली का आज़माया हुआ कहवा है। जब भी किसी को नज़ला ज़ुकाम होता है तो हम यही बनाते हैं, फ़ौरन आराम आ जाता है। ये देखिए पानी लिया है, 2 कप पानी है, इसमें मैंने चीनी ऐड की है। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ज़्यादा कर सकते हैं। और ये है सौंफ, ये 2 कप है, इसलिए सौंफ मैं थोड़ा ऐड कर रही हूँ। और सौंफ थोड़ा ही ऐड करना है, ज़्यादा नहीं। गर्मी है, कहवा गर्म होता है, लेकिन ये बहुत लाइट कहवा है। ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह ताला इससे आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। सब्ज़ इलायची एक डाली है मैंने और 2 स्टिक मैंने लेमन ग्रास के डाले हैं और साथ ही मैंने इसके सब्ज़ पत्ती डाल दी है। कहवे की जो सब्ज़ पत्ती होती है वो डाल दी है और इसको अब हम उबाल आने देंगे और इसमें मज़ीद नमक ऐड करेंगे। चुटकी नमक इसमें मस्ट है, नमक लाज़मी ऐड करना है। अगर कोई बीपी का पेशेंट है तो वो स्किप कर सकता है, लेकिन आप इसमें नमक ज़रूर ऐड कीजिएगा। उससे गले के ख़राश वगैरह पे देखिएगा बहुत फ़र्क आएगा। ये देखें जी, इसको उबाल आ चुका है। ये देखें माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त कहवा है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बड़ों को भी ये दे सकते हैं, छोटों को भी दे सकते हैं। फिर से बता रही हूँ, सुबह एक टाइम देना है और एक टाइम रात को देना है। इंशाल्लाह ताला बहुत फ़र्क पड़ेगा। अब मैं ये देखें जी, हमारा कहवा बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको मैं कप में डाल के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए जी, माशाल्लाह हमारा कहवा जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। अगर आपने छोटे बच्चों को देना है, 6-7 मंथ से के बच्चे को देना है तो फिर आप इसमें नींबू ऐड मत करें और अगर आपने बड़ों को देना है तो इसमें आप नींबू ऐड कर सकते हैं। मेरी अपनी छोटी बेटी है 6 मंथ की, उसके साथ भी इसी तरह से नज़ला, गला ख़राब, ज़ुकाम, तो मैंने उसको फिर यही कहवा बना के दिया है। अल्लाह का शुक्र है, उस इस कहवे से उसको बहुत फ़र्क आया है। ये बहुत लाइट कहवा है, ये आप गर्मियों में दे सकते हैं। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा।